पंजाब में बाढ़ नहीं आई, पंजाब को डुबा दिया गया है। ये सिर्फ पानी नहीं, ये पंजाब का दर्द है। दिन रात बारिश बरसी, नदियां टूट पड़ी, डैम से पानी छोड़ा गया और देखते ही देखते 14,000 गांव पानी में डूब गए। 3 लाख एकड़ जमीन तबाह हो गई, 30 लोगों की जान चली गई और अब तक 15,000 से ज्यादा लोगों को बचाया गया है। सोचो, जहाँ कल तक बच्चे खेलते थे, आज वहाँ सिर्फ पानी है। जहाँ कल तक किसान फसल बो रहा था, आज वहाँ सिर्फ तबाही है। माएं बच्चों को गोद में लेकर रो रही हैं, बाप अपने टूटे घर को देकर पत्थर की तरह खड़ा है। ये बाढ़ सिर्फ मिट्टी नहीं बहा ले गई, ये पंजाब के सपने, जिंदगी और उम्मीदें बहा ले गई। और अब सबसे बड़ा सवाल है, क्या हम सिर्फ फोन पर देखेंगे और स्क्रॉल कर देंगे या इंसानियत दिखाकर पंजाब के साथ खड़े होंगे? याद रखना, आज पंजाब डूब रहा है, कल हमारी बारी भी आ सकती है।